इसका बूस को निकालने के लिए ये औजार बनाना है। ये नया बूस है, ये पुराना बूस जो निकल गया इससे। नया बूस को ऐसे लगा देना रख करके। तो इसका प्लेपन ख़त्म हो गया, एक जगह भी नहीं हिल रहा है। तो इसका प्लेपन खत्म हो गया, एक जगह भी प्ले नहीं कर रहा, परफेक्ट हो गया।